हेलो एवरीबॉडी, इस वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट वर्ड्स पढ़ने वाले हैं। रेल, स्प्लेंडेड, डेंस, डिनाउंस, बीरेट, स्कॉल्ड, पनिश, अपब्रेड। तो ये 7-8 वर्ड्स हम कवर करने वाले हैं। लेट्स बिगिन द लेक्चर। पहला हमारा वर्ड लिखा हुआ है रेल। तो रेल बना देना, कितना मास्टर ने रेल बना दी, इनकी सजा दे दी। किसी को सजा देना होता है रेल करना। रेल का मतलब होता है सजा देना, पीटना। अब इसी की सिनोनिम क्या है? बी रेट करना। बी रेट करना भी सजा देना होता है, स्कोल्ड करना भी सजा देना होता है, पनिश करना भी सजा देना होता है, और अपब्रेड करना भी क्या होता है? सजा देना होता है। बी रेट को हम बी ग्रेड मूवी से याद कर सकते हैं। बी रेटेड पिक्चर, अगर कोई बी रेटेड पिक्चर देख रहा है तो उसके पेरेंट्स को पिटाई कर देंगे, तो पीट देंगे, सजा देंगे उसको। तो बी रेट करना होता है सजा देना। अपब्रेड का मतलब भी क्या होता है? सजा देना होता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है स्प्लेंडेड। स्प्लेंडेड वर्ड को हम स्प्लेंडर से याद रखेंगे। स्प्लेंडर बाइक है, और मान लेते हैं स्प्लेंडर बहुत लग्जूरियस बाइक है, बहुत शानदार बाइक है, तो लग्जरी से भरा हुआ क्या होता है? स्प्लेंडर होता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है डेंस। डेंस का मतलब होता है घना। जैसे मान लो ये जंगल है और जंगल में बहुत पेड़ है, बहुत घना जंगल है, तुम क्या बोलेंगे? जंगल डेंस है, यानी कि घना है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है डिनाउंस करना। डिनाउंस करने के लिए हमने अनाउंस वर्ड का सहारा लिया है। अनाउंस के लिए हमने ये याद किया पीएनबी बैंक। हमने देखा कि पीएनबी के अंदर क्या हुआ? 11,000 करोड़ का स्कैम सामने आया। जब पीएनबी ने ये बात अनाउंस की कि हमारे बैंक में 11,000 करोड़ का घोटाला हो गया, तो लोगों ने पीएनबी बैंक को डिनाउंस करना स्टार्ट कर दिया, निंदा करना स्टार्ट कर दिया कि ये बैंक सही नहीं है। तो डिनाउंस करना होता है निंदा करना। तो पहला वर्ड है रेल, यानी कि सजा देना। बीरेट भी सजा देना, स्कोल्ड, पनिश, अपब्रेड भी सजा देना। स्प्लेंडेड का मतलब लग्जूरियस, डेंस का मतलब घना, डिनाउंस का मतलब निंदा करना। We will cover more words. Thank you.